अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। आज आप गया एग्जीबिशन रेनबो रिसोर्ट बना पर करीब बहुत सर्विस है। मैं सर्विस तो सर्विस में ऐसी करी सर्विस खोल कर पूरी इंडोर आउटडोर चक्का चक्का पा धो दिया पूरा एकदम परफेक्ट तरीका से। आप ऐसी कूलिंग वूलिंग एकदम ओके है। और ये आप ऊपर चल गया आउटडोर आउटडोर में आप पूरी तरीके से सब आउटडोर आप धो दिया। बाकी यहाँ पर अंगन है पोर्टेबल अपनी मशीन, एक नंबर की चीज़ है। बहुत कम टाइम लगा, बहुत बढ़िया काम होगा। बाकी ऐसी ना पकड़ चालू चालू करके बाद में मैंने लिया थोड़ा रेंडो रिसोर्ट का थोड़ा सा पर व्यू दिया। गया सामने अपने बंगला, और बंगला थोड़ी सी वीडियो बना के बाद में गया नीचे। बाद में करिए ऐसी चालू परफेक्ट कूलिंग, एक नंबर कूलिंग। बाकी चैनल को फॉलो करो, लाइक करो, कमेंट करो। धन्यवाद।